क्योंकि खांसी से हो परेशान। तो चलो समझते हैं इसका समाधान। से सुबह किसी भी टाइम ले सकते हैं, परंतु रात में सोने से पहले लेना है। आधा टीस्पून यानी कि आधा चम्मच लेना है गर्म पानी के साथ, और ध्यान रखें इससे पहले और इसके बाद में ठंडा पानी या ठंडे पदार्थों का सेवन नहीं करना, जो कि आपकी खांसी को बढ़ा सकता है। अगर आप इसे बच्चों में यूज करना चाहते हैं तो इसे 1/4 चम्मच यूज करना है। परंतु याद रखिए आपकी खांसी में यदि ब्लड आ रहा है तो आप एक बार अपने नजदीकी डॉक्टर को जरूर दिखाएं या हमसे संपर्क